तो हेलो गाइस, आज हम हैं देहरादून जू में। तो आज आपको दिखाते हैं हम देहरादून जू कैसा है। आप मेरे साथ बने रहो, वीडियो शुरू करते हैं। करो कुछ। वो देख, टच करो से, टच करो। अरे ये देख, मुंह मार दे दो, दो। टाइगर को टाइगर से बैठाया पापा ने। चलो चलो एलिफेंट Paket, ada paket. Oi, abe, abe, abe. सुंदर। बूढ़ो देखो, बूढ़ो को वेरी नाइस। आपको दिखा दो उसको आगे जल्दी से। ब्यूटीफुल ज़ू, वाओ। अंदर का वो देखो ना, नीचे से कैसे जा रहा है। दूसरा देख, डिस्प्ले कर रहा है। बट वो हमारे लिए नहीं कर रहा है कुछ। देख दो ऑस्ट्रेस, सामने देख ऑस्ट्रेस। ये देख ये देख, आराम से बेबी, आराम। ये देख, नीचे देख, नीचे देख के। हाँ लो, ये देख जू देख ऑस्ट्रेस। ले
गई, पागल हो रहा है, कुछ ही हो गया इसके सोच में। भूख लग रही। जूझू देख, पापा को देख, ये देखो फिसले, काफी बड़ा एरिया है इनका भी। हाँ तो हैबिटेट कितने बड़े। ये देख ऑस्ट्रिच किस खिला सकते हैं क्या इनसे पत्थर को। भूख लग रही है, अब गर्दन देखिए उसकी रस्सी है, तो वो उसको खाते नहीं है ना, हैं? देख जूझू इधर आजा, पकड़ता हूं उसे, हाथ छोड़ के भाग गई, अभी तक हाथ ही पकड़ रखा था मैंने उसका। ले कैसे भाग कर आ रहा है। ले देखा तो हाँ नहीं भी। टोटोइज, मम्मा टोटोइज। हाँ वो देखो, टोटोई
बना देंगे फीडिंग बुक नहीं केक देखो मम्मा केक ओ देखो वो मर गया क्या हाँ मम्मा केक कौन सा जो दूसरा वाला एंग्री है वो केक काफी बता रहे हैं है अरे यार सुन रहे हो बच्चा आगे हां बच्चा आगे Hey.